तो दोस्तों आज मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने Vivo Y400 Pro 5G फ़ोन को आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों यदि आप Vivo Y400 Pro 5G फ़ोन यूज करते हैं और आपका आवाज़ बहुत ही स्लो हो गया है तो यहाँ पर एक सेटिंग देख सकते हैं, मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है तो इस सेटिंग को ऑन कर देना। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका Vivo Y400 Pro 5G फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों ऐसे ही कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताने वाला इस वीडियो में, तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने के बाद आप लोग को आ जाना अपने फ़ोन के सेटिंग में आ जाने के बाद आप लोग को साउंड एंड वाइब्रेशन में आ जाना है। उसके बाद से आप लोग को मीडिया वॉल्यूम को फुल कर देना है। इससे भी आपका फ़ोन का आवाज़ बहुत ही बढ़ जाएगा। तो दोस्तों चलिए दूसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद आप लोग को नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आप लोग को शॉर्टकट एक्सेसिबिलिटी में आ जाना है। उसके बाद से आप लोग को नीचे एक्सेसिबिलिटी में आ जाना है। उसके बाद से आप लोग को नीचे ऑडियो एडजस्टमेंट में आ जाना है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मोनो ऑडियो, यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है तो इस सेटिंग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका Vivo Y400 Pro 5G फ़ोन का आवाज़ बहुत ही इंक्रीज हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए तीसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद से आप लोग को बैक आना है। बैक आने के बाद आप लोग को नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आप लोग यहाँ पर सिस्टम मैनेजमेंट में आ जाना है। उसके बाद से आप लोग को डेवलपर ऑप्शन में आ जाना है। उसके बाद आप लोग को नीचे आ जाना है। तो दोस्तों यदि आप Vivo Y400 Pro 5G फ़ोन यूज करते हैं और आपका आवाज़ बहुत ही स्लो हो गया है तो यहाँ पर एक सेटिंग देख सकते हैं, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन के आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है तो इस सेटिंग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका Vivo Y400 5G फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों यही आप लोग को 3 सेटिंग करना है। उसके बाद से आपका Vivo Y400 Pro 5G फ़ोन का आवाज़ बहुत ही बढ़ जाएगा। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।